हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको ह्यूमन हार्ट के द्वारा जनरेट किए जाने वाले सभी हार्ट साउंड्स के बारे में बताएंगे। ह्यूमन हार्ट द्वारा कितने साउंड्स जनरेट किए जाते हैं, क्या ये सभी नॉर्मल हैं, किन वजह से ये साउंड जनरेट होते हैं, कैसे हम इसे असेस करते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में। लेट्स लर्न। मनुष्य में हृदय चक्र यानी कार्डियक साइकिल पाया जाता है, जिसकी अवधि 0.8 सेकेंड्स की होती है। इस पूरे चक्र के दौरान ह्यूमन हार्ट द्वारा 4 डिफरेंट टाइप के साउंड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं, जिनमें से हार्ट साउंड नंबर 1 एंड 2 नॉर्मली हम नॉर्मल पर्सन्स में स्टेथोस्कोप के द्वारा असेस कर सकते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व यानी मिट्रल वाल्व या ट्राइकस्पिड वाल्व के बंद होने के कारण उत्पन्न होते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड सॉफ्ट, लो पिच्ड और प्रोलॉन्ग्ड होते हैं, जिसे हम अस्कल्टेट करने पर लब जैसी आवाज़ सुनाई देती है। सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड सेमील्यूनर वाल्व्स यानी एरोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व के क्लोजर के कारण उत्पन्न होते हैं। इसे हम डब के द्वारा एक्सप्रेस कर सकते हैं। यह शार्प और हाई पिच्ड साउंड होता है। थर्ड हार्ट साउंड। थर्ड हार्ट साउंड सॉफ्ट, लो पिच्ड साउंड होता है, जिसे हम एंड ऑफ फर्स्ट 1/3 ऑफ द डायस्टोल के दौरान सुन सकते हैं। यह रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स से उत्पन्न होने वाला साउंड है। फोर्थ हार्ट साउंड। यह साउंड किसी भी नॉर्मल पर्सन में स्टेथोस्कोप की मदद से कभी भी नहीं सुना जा सकता। फोर्थ हार्ट साउंड को हम फर्स्ट हार्ट साउंड से जस्ट पहले सुन सकते हैं। फोर्थ हार्ट साउंड एट्रियल सिस्टोल के दौरान वेंट्रिकल्स के रैपिड फिलिंग होने के कारण उत्पन्न होने वाला साउंड है। वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉपी पेशेंट्स में हम स्टेथोस्कोप की मदद से फोर्थ हार्ट साउंड को सुन सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थे बेसिक्स इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स अबाउट द इम्पॉर्टेंट हार्ट साउंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग।